तो दोस्तों आज हम आए हैं एक नई वीडियो लेके और इसमें हम बताएंगे आपको कि किस तरीके से क्या होता है। तो देखिए मैं आपको इन शॉर्ट ये बताना चाहता हूँ कि यह है, इसमें है बे और दो चश्मी है। जब बे यानी शॉर्ट फॉर्म बे का और दो चश्मी है फुल लिया है, लास्ट में आएगा दो चश्मी है तो पूरा आएगा, ठीक है। तो इसमें कहने की बात यह है कि बे दो चश्मी है भ हो गया और पे का इस्तेमाल करते हुए दो चश्मी है के साथ फ हो गया, यानी ये मिला के लिखा गया है और ये उर्दू में होते नहीं है, तो ये दो लेटर्स मिला के दूसरा एक नया लेटर नई आवाज़ के साथ बन जाता है, ठीक है। इसी तरीके से ते दो चश्मी है था और अलिफ से बड़ी ये तक सभी के मैंने शॉर्ट फॉर्म बताए हुए हैं, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा। उसके बाद देखिए टे दो चश्मी है ठ, ये ठ बन जाएगा, ठ आवाज़ आएगी, ठीक है। यह है जीम, जीम का शॉर्ट फॉर्म और दो चश्मी है ये बन गया झ, ठीक है। उसके बाद देखिए गाइस चे दो चश्मी है छ, ठीक है। यह है दाल, दो चश्मी है ध। यह है डाल, डाल से ड से डाल है ना, और दो चश्मी है ढ। ये मिला नहीं है, ये अलग अलग है, क्योंकि दाल दाल डाल या अगर आता रे वगैरह तो ये अलग, ये लास्ट में मिलता है लेकिन अपने आने वाले से अगले वाले से नहीं मिलता है। जैसे ये डाल आ गया तो अगले वाला दो चश्मी है, इससे मिलेगा नहीं। जैसे ये मिलके बने हैं, ये सब मिला के बने हैं, यानी इनके छुल गए हैं, इससे मिलके मतलब छुल गए हैं, ठीक है। और दाल पहले आ गया तो दाल अपने आने वाले अगले किसी भी लेटर से छुलता नहीं है। ऐसी डाल है, ऐसी रे जे है, ठीक है। और ऐसी अलिफ भी है, अलिफ भी पहले आएगा तो कभी भी किसी से जुड़ेगा नहीं। जैसे ये अलग अलग लिखे हैं वैसे अलिफ भी अपने आने वाले लेटर से अलग लिखा जाता है। उसके बाद देखिए काफ दो चश्मी है ख, ठीक है। और ख साउंड बनता है, ये है ना, ये है गाफ, यानी गाफ का शॉर्ट फॉर्म और दो चश्मी है घ, ठीक है। तो गाइस ये चीज़ है। अब हम देखते हैं आगे, जैसे कि हमें भर लिखना है, भर। तो देखिए भ का ले लिया प्लस रे, तो रे लास्ट में मिल जाएगा क्योंकि रे के बाद कोई लेटर नहीं है, लेकिन रे से पहले कुछ भी होगा तो वो मिल सकता है इससे। तो बे दो चश्मी है भ और रे, भर। चे दो चश्मी है छ हो गया प्लस ते, तो ये बन गया छत, छा और ता छत। फा और लाम फल, धा मैं ये सब बता चुका हूँ, और नून मिला के ये बन गया धन। नून जो है मिल गया है लेकिन आया फुल फॉर्म में है, ठीक है। लास्ट में फुल फॉर्म आता है नून। नून या नून या बे पे ते ये सब फुल फॉर्म आते हैं, बस मिल जाते हैं, ठीक है। ये है गाइस थ और काफ थक, यह ढ और लाम ढल, ठीक है। बहुत इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। उसके बाद देखिए ये है गाइस ठ और सीन ठस, सीन की आवाज स जैसी और ठ ठस। यह है ख और लाम, तो ख और लाम खल हो गया, ठीक है। जेर लगाएंगे तो खिल होगा, जबर लगाएंगे तो खल होगा, पेश लगा देंगे खुल हो जाएगा, ठीक है। और देखिए ये है झ और टे की आवाज ट जैसी, तो ये हो गया झट। और यह है घ और रे, घर, जिसमें आप हम सब रहते हैं, घर, ठीक है। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी गाइस। नेक्स्ट टाइम और भी वीडियोस लाएंगे, तो आज इतना ही।